समुंदर बिल्कुल पास हो, लेकिन मंदिर के अंदर एकदम शांति हो, ये कैसे पॉसिबल है? सो हेलो एवरीवन, जय जगन्नाथ। वेलकम टू इनक्रेडिबल ओडिसे, एक्सप्लोरिंग द अल्टीमेट क्वेस्ट, जहां हम एक्सप्लोर कर रहे हैं हिडन मिस्ट्रीज ऑफ जगन्नाथ टेम्पल। जगन्नाथ टेम्पल पुरी समुंदर के काफी करीब स्थित है। अगर आप मंदिर के बाहर खड़े हो तो आप क्लियरली समुंदर की लहरों की आवाज सुन सकते हो, लेकिन जैसे ही आप मंदिर के मेन गेट के अंदर एंटर करते हो, वो आवाज अचानक गायब हो जाती है। ये चेंज इतना सडन होता है कि लोग हैरान रह जाते हैं। बाहर शोर, अंदर एकदम शांति। जैसे ही आप गेट क्रॉस करते हो, साउंड ऑलमोस्ट वैनिश हो जाता है। साइंस के हिसाब से इसका एक पॉसिबल एक्सप्लेनेशन हो सकता है। टेम्पल का स्ट्रक्चर और एंट्रेंस डिजाइन ऐसा है जो साउंड वेव्स को ब्लॉक या डिफ्लेक्ट कर देता है। हाई वॉल्स, स्पेसिफिक एंगल्स और डायरेक्शन ऑफ कंस्ट्रक्शंस, ये सब मिलकर समुद्र की आवाज को अंदर आने से रोक सकते हैं। लेकिन कई लोग इसे सिर्फ साइंस नहीं मानते, उनके लिए ये एक डिवाइन एक्सपीरियंस है। एक ऐसा मोमेंट जहां आप बाहर की दुनिया का शोर छोड़कर अंदर एक स्पिरिचुअल स्पेस में एंटर करते हो। बाहर समुंदर का शोर और अंदर मन की शांति, शायद इसीलिए जगन्नाथ टेम्पल का एक्सपीरियंस इतना अलग लगता है। अगला मिस्ट्री और भी शॉकिंग है, जगन्नाथ टेम्पल का शैडो क्यों नहीं दिखता? फॉलो इनक्रेडिबल ओडिसे फॉर मोर अनटोल्ड स्टोरीज ऑफ रथ यात्रा 2026। जय जगन्नाथ।